اللهم صل على محمد وآل محمد. عن اللعين الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لأهله والصلاة على أهلها، أما بعد، فقد قال سبحانه وتعالى، بسم الله الرحمن الرحيم، حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين. وقال سبحانه وتعالى، وويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون والذين هم يراعون ويمنعون الماعون. ابتدائي درس میں چند لمحے صحیح، مگر اس حوالے سے کہ چونکہ آج 10 رجب کا دن ہے اور یہ وہی دن ہے کہ جس کے لیے دعائے رجب خصوصی تذکرہ آیا کہ اللہم انی اسألک بالمولودین فی رجب محمد ابن علی ثانی وابنہ علی ابن محمد المنتجب، کہ اے خدا میں تجھ سے سوال کرتا ہوں ماہ رجب میں پیدا ہونے والے ان دو معصوموں کے حوالے سے جن میں ایک علی کے بیٹے محمد اور دوسرے انہی کے فرزند علی ابن محمد منتجب ہیں. تو آج کی یہ تاریخ اس امام معصوم کی ولادت کی تاریخ ہے کہ جسے دعائے رجب میں ہمارے زمانے کے امام نے خصوصی وسیلہ بنایا بارگاہ الہی میں، اور ہمیں یہ مشق کروائی اور تربیت دلوائی کہ ماہ رجب میں جہاں تم 13 رجب کے حوالے سے مولا کو یاد کر رہے ہوگے تو فرزندان علی ان دو اماموں کو فراموش نہ کرنا. زیادہ تفصیل میں نہیں جانا، تین چھوٹی چھوٹی باتیں. اگرچہ مجھے معلوم ہے کہ گزشتہ درس میں بھی تین ہی باتوں کا بیان کیا جا رہا تھا جس میں 55 منٹ لگ گئے، لیکن آج شاید 5 منٹ یا 7 منٹ. پہلی بات، امام کی والدہ ماجدہ کے حوالے سے جو میں نے گزشتہ جمعے کو کہیں پر یہ عرض کیا تھا، اب میں خود بھول گیا کہ کہاں پر، کہیں پہ یہ عرض کیا تھا کہ معصومین کی امہات پر جب ہم نگاہ ڈالتے ہیں تو ہمیں اس میں پروردگار کا ایک نظام عدل نظر آتا، یعنی ساری کی ساری مائیں ایک ہی گھر اور ایک ہی خاندان سے نہیں ہیں. وہ ایک مسئلہ کہ معصوم کے والد وہ اسی نور کا ایک جز ہونا چاہیے، لیکن ماؤں کو خدا نے بکھیر کے رکھ دیا ساری دنیا میں. تو اس میں جہاں تک مجھے یاد پڑتا ہے یہیں پہ یہ بات آئی تھی، اس میں جہاں 6 مائیں سرزمین عرب سے تعلق رکھتی، البتہ عرب میں بھی مختلف انداز سے، کہ ایک ایسی ماں ہے جو خود اسی نور کا ایک جز ہے اور دو امام کی ماں بنی حسنین، ایک وہ ماں جو خاندان بنی ہاشم سے بھی تعلق نہیں رکھتی جناب خدیجہ یا فاطمہ بنت اسد، اور ایک وہ ماں کہ جس کا تعلق اس نور سے نہیں ہے لیکن خود اہل بیت کے گھر سے، 5ویں امام کی والدہ. غرض یہ کہ میں تفصیل میں نہیں جا رہا ہوں کہ عرب کے علاقے سے 6 ماں، لیکن وہ بھی الگ الگ پہلو کے ساتھ، اور پھر باقی دنیا سے امام زمانہ کی والدہ یورپ سے آئیں، چوتھے امام کی والدہ عجم یعنی ایران سے آئیں. دنیا کی دو بڑی طاقتیں رومن امپائر اور یہ پرشین امپائر، ساسانی سلطنت اور رومی سلطنت. اور اسی طرح گزشتہ جمعے کو 10ویں امام کی والدہ کا تذکرہ ہوا، سمانہ مغربیہ کہلاتی ہیں جناب سمانہ جو مغرب یعنی مراکش کے علاقے سے آئیں، اور آج 9ویں امام کی والدہ کا تذکرہ جن کے بارے میں 7ویں امام نے اپنی قید والے حج میں، جس سال امام کو قید کیا گیا تو قید کرنے سے پہلے جب امام حج کے لیے مدینے سے مکے جا رہے تھے اور اس وقت تک
आठवें इमाम की शादी नहीं हुई थी, तो सातवें इमाम हज के लिए मदीने से मक्के जा रहे हैं और मक्के की सरहद के करीब एक रावी से मिलते हैं, खानदान अहले बैत का बहुत करीबी रावी, और उससे ये कहते हैं कि अब मैं वापिस अपने घर नहीं पहुंच पाऊंगा, इस सफर हज में मुझे गिरफ्तार किया जाएगा। और फिर तफसील बताते हैं कि किस तरह मेरे बेटे की शादी सबीका से होगी और उसे मेरा खुसूसी सलाम पहुंचाना। तो उलमा ने यही लिखा कि खुसूसी सलाम या हमें रसूल का मिला जाबिर के जरिए पांचवें इमाम को, या सातवें इमाम का खुसूसी सलाम मिला यजीद इब्ने सलीद नामी रावी के जरिए से जनाब सबीका खातून को। ये सबीका, सबीका नौबिया कहलाती है, नौबा कदीम जमाने में उस इलाके को कहते थे जो आज सूडान है। तो जनाब सबीका खातून जो इन नवे इमाम की वालिदा, जिनका ताल्लुक अफ्रीका के उस मुल्क से है कि जो सूडान कहलाता, और फिर बाकी जो मासूमीन की वालिदा है मसलन जनाब उम्मे हमीदा सातवें इमाम की वालिदा, जिनका ताल्लुक कबीला बरबर से जो दरियाए नील के अतराफ में युगांडा के इलाके तक आबाद है, वो तो तफसील पे तफसील पे तफसील निकल जाती। तो पहली बात वालिदा जनाब सबीका, और वो सबीका के जिनके लिए खास सलाम सातवां इमाम अपने उस सफर में करवा रहा कि जिसके बाद फिर वापस घर आने का मौका नहीं मिला, और खुद इमाम का अपना लकब तकी। अब ये बहस कि ये लफ्ज तकी आखिर किस लिए, तकी जिसके दो माने, और अगर गौर करें तो आगे चलकर दोनों माने एक बन जाते हैं। तकी अल्लाह से डरने वाला, तकी जिसे अल्लाह बचा, वका यकी तुकी विकायतन बचना और बचाना, तो दो माने बचना और बचाना। मुत्तकी को इसलिए तकी कहते हैं कि वो अपने आप को गुनाहों से बचाता, और उसे भी तकी कहा जाता है जिसे कोई किसी परेशानी से बचा। नवा इमाम एक खास वजह से तकी कहलाया, और जो खुसूसी वजह इसमें वो आधे घंटे का बयान। जो लोग कल रात को किसी ऐसी महफिल में शरीक हुए कि जहां मेरा इसी मौजू पे बयान था, वो ये सुन चुके होंगे, क्योंकि कल तो माशाल्लाह चार पांच जगहों पे बाज मोमिनीन से मुलाकात का मौका मिला, जिनमें से कुछ यहां भी नजर आ रहे हैं। तो एक तो नवे इमाम उस लिए तकी कहला कि मामून रशीद के महफिल शराब, महफिल मौसीकी, महफिल मिक्स गैदरिंग, वो सारे के सारे गुनाह जो मामून इमाम के एजाज में मुनाकिद किए, हर जगह इमाम ने अपने आप को बचाया उस मखसूस अंदाज से जो कल रात की महफिलों में मैंने पढ़ा। और मैंने क्या पढ़ा, उलमा ने किताब में लिखा, वो आप तक पहुंचाया। और तकी इसलिए भी कहलाते कि हिर्ज़े जवाद का वाकया, शराब के नशे में मामून का इमाम पर रात के वक्त तलवारों से हमला करना, और हैरत के आलम में सुबह को देखना कि एक हल्का सा निशान भी इमाम के जिस्म पे नहीं, और पूछना कि फर्जंदे रसूल क्या मैंने शराब के नशे खुद ही ये तसव्वुर कर लिया था कि मैं आपके ऊपर हमला कर रहा हूं, या वाकान मुझसे ये जसारत हुई, और इमाम का जवाब देना और ये बताना कि तूने पूरी शिद्दत के साथ ये तलवार चलाई लेकिन मेरे गले में ये जो तावीज लटक रहा इसकी बरकत से खुदा ने मुझे बचाया। और हिर्ज़े जवाद के नाम से तमाम साहिबान ईमान अपने और अपनी औलाद की हिफाजत के लिए उस वक्त से आज तक इसे इस्तेमाल कर रहे हैं, इसलिए भी ये तकी कहलाए। तकी यानी जिसे अल्लाह ने बचाया, तकी यानी जो खुद बचा खौफ खुदा से उन गुनाहों से जो उस माशरे में फैले थे। और खास बात जो आज मुझे बयान करना, अब देखिए ये तकी के हवाले से कितने वाकयात आज बयान हो सकते हैं। जो लोग कल रात को थे उन्हें पता कि कम से कम 25 मिनट का बयान फकत तकी के पहले माने के लिए हो सकता, लेकिन चूंकि आज हम सीरत इमाम के तीसरे पहलू को जहन में रख के दर्श देना, चुनाचे मैं इस तफसील में नहीं जाता। तीसरा पहलू क्या, तीसरा पहलू इमाम जैसे बुर्दबार, इमाम जैसे हलीम, इमाम जैसे काजिब, इमाम जैसे उस मासूम की सीरत ये जो हर जगह अपने गुस्से को कंट्रोल में रखता, एक मकाम पे जलाल में आ गए।
और जलाल भी ऐसा कि अपने सगे और बूढ़े चचा को उनका दामन पकड़ के हटा रहे हैं और कह रहे हैं कि आप गजब खुदा को दावत देते हैं। ये इमाम की सीरत का तीसरा पहलू और यहीं से हमारा असल मकसद शुरू होगा। और वो ये कि मैंने बार बार ये तारीखी मसला आपके सामने पेश किया, खसूसियत के साथ, जब गुज़श्ता सालों में मराजे का इंतकाल हुआ कि हम और आप बहुत जल्द परेशान हो जाते हैं और हथियार डाल देते हैं। एक मर्जे का नाम अगर हमें सही तौर पे पता न चल रहा हो और हम सोचते कि आखिर ये कैसा दीन कि हमारे आमाल तक रुक जाते हैं। लेकिन मर्जेइयत तो कोई मसला नहीं, तारीख बताती कि हर इमाम की शहादत के बाद उस दौर के शियों के लिए सबसे बड़ा मसला ये रहा कि इनके बाद अगला इमाम कौन। और इमामत तो वो चीज है कि जिसमें अंदाजे की गलती भी इंसान की आखिरत को तबाह कर देती है। मर्जियत में अंदाजे की गलती आपकी आखिरत को तबाह नहीं करेगी। आपने दयानतदारी से कोशिश की और गलत मर्जे तक पहुंच गए, आप इंदल्लाह अजाब से महफूज व मामून। लेकिन इमामत में ये नहीं चलता। और हर दौर के शियों इमामत के हवाले से ये मसला पेश आया। चुनाच आठवें इमाम की शहादत के बाद भी ये मसला उठा। और फिर एक ज़मीनी बात, वो इमाम कि जिनकी शहादत मरकज से दूर हुई वहां ये मसला ज्यादा शिद्दत से उठता था। सातवें इमाम बगदाद के कैदखाने में शहीद किए गए, मरकज तशय्यो है मदीना, यह पता नहीं चल रहा कि इनके बाद इमाम कौन। आठवें इमाम तूस या मरव में शहीद किए गए, मरकज तशय्यो है मदीना, यहां पता नहीं चल रहा कि इनके बाद इमाम कौन। तो बड़ी परेशानियां होती थी उस जमाने के तशय्या साहिबाने ईमान को। आठवें इमाम की शहादत के बाद भी यही हो कि आठवें इमाम की शहादत के बाद तो बल्कि दोहरा गजब हो गया, क्योंकि आठवें इमाम की अपनी जिंदगी में नवे इमाम जिनकी आज विलादत की तारीख, जो इमाम आज इस दुनिया में आया 10 रजब 195 हिजरी, तो आठवें इमाम के होते हुए उनके अपने घर उनके अपने भाइयों ने, उनके भाई कौन हुए, सातवें इमाम के बेटे, उन्होंने कह दिया कि हम इसे आठवें इमाम का बेटा मानते ही नहीं। और एक अजीब बात, आठवें इमाम की वालिदा जिनका ताल्लुक अफ्रीका के मुल्क सूडान से, जनाबे सबीका, लेकिन ये तो हुई इनकी जोग्राफियाई निस्बत, इनका ताल्लुक जनाबे मारिया कप्तिया के खानदान से, खानदान के एतबार से मारिया के खानदान, और इलाके के एतबार से सूडान में। मारिया कौन? मारिया रसूल खुदा की वो कनीज कि जब उनसे रसूल को इब्राहिम नामी बेटा मिला तो बेअन ही यही एतराज मारिया पे लगा कि ये बेटा रसूल का बेटा नहीं और उन्हीं मारिया की औलाद। ये खातून सबीका नाम आठवें इमाम के हरम में दाखिल हुई और इनको औलाद मिली, और ऐसी औलाद जो इमाम तकी कहलाई, और एतराज ये किया गया कि हम इन्हें आठवें इमाम का बेटा नहीं मानते। और इसीलिए आठवें इमाम ने एक मरतबा ये फरमाया था कि मेरा बेटा मसीले ईसा, यानी जो जो एतराजात ईसा के हवाले से तारीख में आते वो मेरे इस बेटे पे लगेंगे। ईसा के हवाले से पहला एतराज ये कि ये इतना कम से नबी कैसे बन सकता, आठवें नवे इमाम पर यही एतराज, इतना छोटा इमाम कैसे बन सकता। ईसा के हवाले से दूसरा एतराज इनकी मां मरियम, लकद जेते का शयन फरिया कुरान कहता कि कौम कह रही क्या है मरियम तुम्हें गुनाह वाली चीज को उठा के ले आई हो, बेआई नहीं यही एतराज जनाबे सबीका नौबिया पर। तो वो सारे वाकयात की मुशाबहत, तो नवे इमाम की इमामत तो डबल मसला हो गया। एक तो वैसे ही जो इमाम शहर से बाहर शहीद हो उसके बाद इमाम कौन, इसमें एतराज, और यहां तो नवा इमाम को कि इनके बाप की मौजूदगी में इन्हें उनका बेटा मानने से ही इनकार कर दिया गया। अगर कि आठवें इमाम ने सख्ती के साथ इस प्रोपेगेंडे का मुकाबला किया, मगर शक तो दिलों में आ गया, और चूंकि बात खानदान की थी तो इमाम ने इस मसले को खानदान तक रखा।
लेकिन बाहर तो ये बात फैलती चली गई और लोग इसलिए भी सोच में पड़ गए कि ये इल्जाम यजीद नहीं लगा रहा, ये इल्जाम अबू लहब नहीं लगा रहा, अरे ये इल्जाम तो आठवें इमाम के अपने भाई लगा रहे, कुछ तो हकीकत होगी, कोई तो बात होगी। और फिर इसी हालत, इससे पहले कि मसला पूरा साफ हो, आठवें इमाम को हिजरत करना पड़े और ऐसी हिजरत जिसके बाद वापस भी नहीं आ, और नवे इमाम के पास इमामत आ गई। लेकिन आम शिया अब तक कंफ्यूज थी, उसमें यह वाकया पेश आया। मदीने से 3 मील एक जगह है सरिया, स्वाद के साथ, स्वाद के साथ लिखा इसी तरह जाता जैसे आप लाहौर सरिया लिखते हैं, मगर स्वाद के साथ। ये मदीने से 3 मील के फासले पर सातवें इमाम की एक जमीन थी, एक जायदाद, बड़ी पुरफजा, बेहतरीन बागात, पानी का इंतजाम, फसलें। वहां पर सारे के सारे शिया दुनिया के नुमाइंदे जमा हुए, मसलन हर शहर से वहां का एक बुजुर्ग आया, कुम से भी आए, मशहद से भी आए, मशहद तो नहीं खुरासान, इसी तरह बगदाद से, इसी तरीके से दमिश्क से, जहां जहां शियत फैली। और ये जो कि सातवें इमाम की जायदाद, तो सातवें इमाम का मकान और उनकी अक्सर औलादे यहीं पे रहती। आपको मालूम कि मासूमीन सबसे ज्यादा जमाने कैद सातवें इमाम का, और सबसे ज्यादा औलाद भी सातवें इमाम की है, 43 बेटे और बेटियां सातवें इमाम की औलाद में, सादा के मुसलमान कसीर तादाद में। खैर, जिस वक्त ये सब लोग यहां जमा हुए और बात ये हो रही कि इमाम के घराने कौन सा शख्स ऐसा है जो अब जानशीन बना होगा अपने आठवें इमाम का, तो बहुत ही मुकद्दस अब्दुल्लाह इब्ने मूसा, मूसा इसलिए कि सातवें इमाम का नाम अब्दुल्लाह, ये आठवें इमाम के भाई, और बहुत ही सही माथे पे पेशानी पर सजदे का निशान, ये आए और आके बैठे और उस जगह जाके बैठे कि जहां इमाम बैठा करते थे। जबान से कुछ कहा नहीं, लेकिन नशिस वही इख्तियार की जहां सातवें इमाम और आठवें इमाम बैठते थे, और फिर लोगों से बात भी वही, सवाल करो अगर तुम्हारे पास कोई तुम्हारा मसाला, वही अंदाज और रिश्ता। अब लोगों ने सवाल शुरू किए, मगर कुछ लोगों के पास छठे इमाम की एक हदीस, उनके कान खड़े हो गए। छठे इमाम का एक फरमान है कि हसन और हुसैन के बाद अब खुदा इमामत को दो भाइयों में कभी नहीं रखेंगे, ये फरमान छठे इमाम का था। आजकल चूंकि हमें इन फरामीन की जरूरत नहीं, इसलिए जरूरत नहीं कि अब इसका महल खत्म हो गया। जैसे जकात की असल करेंसी नोट पे जकात नहीं है, सिक्के पे जकात, चुनाचे वो मसाइल बयान नहीं होते, लोग उसपे जरा जुसबुस होते हैं और घबराते हैं। ये तो फिर भी फरई मसाला, अकायद के मसाले में जिस चीज की आज जरूरत नहीं वो बयान नहीं की जाती, लेकिन उस वक्त जरूरत, क्योंकि अभी सिलसिला इमामत नामुकम्मल। तो वो लोग जो छठे इमाम का ये फरमान सुने थे कि खुदा हसन और हुसैन के बाद अब दो भाइयों में इमामत को नहीं रखा, उन्होंने तो पहले ही फिलफौर फैसला कर दिया कि ये मूसा के बेटे अब्दुल्ला अब ये इमाम नहीं हो सकते, क्योंकि जब मूसा का एक बेटा अली रिजा इमाम हो चुका तो उसका भाई इमाम नहीं हो सकता, उनके एतबार से चैप्टर क्लोज। लेकिन हर हदीस हर आदमी ने उस वक्त भी नहीं सुनी, बाकी लोग मुतवज्जे हुए और किसी ने एक सवाल ऐसा कर लिया कि अगर इस दर्स में बच्चे ना होते तो मैं ये तफसीली सवाल पढ़ के भी सुनाता। खैर, किसी जानवर के साथ फेले हराम करने से मुताल्लिक एक सवाल था, और एक बार ये सवाल हुआ और इधर मूसा के बेटे अब्दुल्ला ने, यानी सातवें इमाम के बेटे अब्दुल्ला, उसका एक जवाब दिया। जैसे ही जवाब दिया, मकान का अंदर का दरवाजा खोला और 8 साल की उम्र, 8 साल, मेरे नवे इमाम बाहर और जलाल के आलम में बाहर, और आते ही अपने चचा के दामन को पकड़ा। अच्छा, तारीख मासूमीन, भतीजे का आकर अपने चचा का दामन पकड़ना, ये भी दो दफा, पहला इस वक्त और दूसरा जब 11वें इमाम की शहादत पर उनके भाई जाफर तवाब उनकी नमाज जनाजा पढ़ाने खड़े हुए, तो एक मर्तबा पर्दा हटा और 12वें इमाम ने आके चचा को दामन से पकड़ के खींचा कि ये जगह आपकी नहीं है, ये मेरी। यहां भी नवे इमाम आए लेकिन बड़े जलाल के आलम में आए और एक मर्तबा खड़े होकर कहा कि आए चचा,
इत्तकिल्लाह, अल्लाह से डरिए। आपको कयामत के दिन जवाब देना पड़ेगा, जिस मनसब की आप अहल नहीं उस पे आके बैठेगी, और जिस सवाल का आपके पास इल्म नहीं इसका आपने जवाब क्यों दिया। अब इसके पहले हिस्से का ताल्लुक हमसे नहीं, दूसरे हिस्से का ताल्लुक हमसे, कि जिस सवाल का आपके पास इल्म नहीं, क्या जरूरी कि आदमी हर मसले पे अपनी जबान खोले, चाहे मालूम हो चाहे मालूम ना हो। एक मरतबा मेरा नवा इमाम, और इस हवाले से एक जुमला और सुन लीजिए कि ये नवे इमाम का दुनियाए तशय्यो के सामने बतौर इमामत पहला दिन, मैं अक्सर अपनी मजालिस और महाफिल में इस एक बात का भी ख्याल करता हूँ कि जब भी कोई नया हुक्मरान आता तो अपनी पहली तकरीर अपनी एक पॉलिसी देता, तो हर इमाम ने अपनी इमामत के पहले दिन क्या कहा। आपको याद होगा कि अक्सर इस मौजू पे मैंने बात की। अब यहाँ पर मेरा नवा इमाम मेरे चौथे इमाम से मिल गए, चौथे इमाम अपनी इमामत का पहला दिन और पहला ऐलान मसला शरीय के जरिए किया, वो भी अम्मा हिजाब साफ़ी। नवा इमाम आज पहली मरतबा इमाम बनने के बाद अवाम के सामने आ रहा, और इमामत का आगाज इससे हो रहा कि खबरदार जो मनसब तुम्हारा नहीं है इस पे जाके न बैठो। और ये बहुत अहम जुमला, आज भी इमाम नहीं है अपने आप को इमाम को, नबी नहीं है अपने आप को नबी को, मर्जे नहीं है अपने आप को मर्जे को, मुश्तहिद नहीं हो अपने आप को मुश्तहिद को, वकालत मुतलका के अख्तियार नहीं रखते अपने आप को वकील मुतलक को। गर्ज ये कि जुमला वहीं से चल रहा कि ऐ चचा अल्लाह से डरिए, जो मनसब आपका नहीं इस मनसब पे आके आप बैठेंगे। और दूसरा वो जुमला ये भी हमारे माशरे में कि ऐ चचा जिसका इल्म नहीं क्या उसका जवाब देना जरूरी। आपके पास जब इस मसले की मालूमात नहीं तो फकत इसलिए कि पब्लिक के सामने मेरी इज्जत बाकी रहे, ये पहला जुमला इमामत के बाद पहला डिक्लेरेशन, ये दो चीजें, जो मनसब आपका नहीं है कभी उसका दावा ना की। और अच्छा, इन्होंने दावा नहीं किया, एक बात और याद रखिए, दावा नहीं किया, इम्प्रेशन दिया, दो अलग बातें। एक आदमी अपनी जबान से कहे कि मैं मुश्तहिद, और एक जबान से ना कहे लेकिन इस अंदाज से काम करे कि सामने वाली पब्लिक को इम्प्रेशन मिले कि ये मुश्तहिद। चुनाच मसलन ये कहे कि मैं हौज़ा इल्मिया का मुअस्सिस मर्जे चलाता, अब ये इम्प्रेशन, इसमें जबान से कोई बात नहीं हुई। इसी तरीके से इंसान फतवे देना शुरू करे इश्तिहाद नहीं, तो अब यहाँ मूसा के बेटे अब्दुल्ला कभी भी नहीं कहा मैं इमाम, मगर बैठे उस जगह पर और जबान इस तरह से खोल ली, तो नवा इमाम पहला दिन इमामत को दो चीजों का ऐलान कर रहा। और उसके बाद अब्दुल्ला के बेटे मूसा, चचा, सगे चचा हैं और बड़े चचा, उम्र का फर्क यानी तकरीबन तकरीबन ये 8 साल तो वो कम से कम 60 या 70 साल उम्र का फर्क, लेकिन जब हक की बात आती है तो उसमें यह फर्क नहीं देखा जाता। एक मरतबा उन्होंने पलट के सफाई पेश की, कभी सफाई भी आदमी पेश करता, कहा कि अरे भतीजे तुम तो थे भी नहीं जब मैंने अपने भाई से जो इमाम बरहक यही मसला पूछा था, और उसने मुझे वही जवाब दिया जो मैंने इसको दिया। अब अपने गलत जवाब के लिए उस आदमी की पनाह तलाश की जो इस वक्त जवाब दे नहीं सकता, 8वें इमाम का नाम लिया। अब यहाँ कहाँ से 8वें इमाम आए कि ये साबित हो जाए कि ये झूठ बात कर रहे कि सच बात कर रहे। कहा मैंने तो खुद अपने 8वें इमाम से ये मसला पूछा था, यानी इनके भाई 8वें इमाम, उन्होंने ये जवाब दिया, और कोई शख्स हो चुप हो जाए। लेकिन जो कि नवा इमाम और इमाम इन चीजों के बारे में गैब का इल्म रखता, कहा चचा अगर कि मैं उस वक्त पैदा नहीं हुआ था लेकिन मुझे ये भी मालूम कि आपने क्या मसला पूछा था, और ये भी मालूम कि मेरे बाबा ने क्या जवाब दिया। ये नवा इमाम इमामत के पहले दिन का आगाज एक मोजिजे से कर रहा, मुझे मालूम कि मेरे बाबा से क्या सवाल पूछा गया और उन्होंने क्या जवाब दिया। यकीनन मेरे बाबा वही जवाब दिया जो आपने दिया, फिर तो बात खत्म हो। मेरे बाबा ने वही जवाब दिया जो आपने दिया, जवाब बिल्कुल सही मगर सवाल अलग था। इसी जब कभी भी कोई शख्स आके कहता कि हमने फुला मुश्तहिद से पूछा, उन्होंने कहा एक चीज जायज, तो और मेरे पास तहरीर, हम यही कहते जवाब नहीं दिखाई, पहले सवाल दिखाइए आपने पूछा क्या। जवाब तो एक जैसा हो सकता, दारोमदार आपके सवाल पर। नवे इमाम का जुमला सुनी, यही पे बात खत्म, यानी अब मसाइल का बयान। डिक्लेरेशन आ गया इमामत का पहले दिन, जिसे गालिबन
फौजी जबान में कहा जाता है ऑर्डर ऑफ द डे। हर चीफ ऑफ स्टाफ जिस दिन आता पहले दिन एक हुक्म जारी करता है, फरमाने इमरोज, नवे इमाम का फरमान। मनसब न हो दावा न करना, इल्म न हो कभी जवाब न देना। और जब कहा कि ये सवाल तो मैं तेरे बाबा से पूछ चुका हूँ और तू उस वक्त पैदा भी नहीं हुआ था, तो नवे इमाम का इत्मीनान देखी, ये इमामत की शान। कहा आपने सही कहा, मेरे बाबा ने जवाब वही दिया जो आपने दिया, बस मजबूरी ऐसी कि इस किस्म के वाकयात खुल के मजालिस और दर्स में बयान नहीं हो सकते, इसके लिए आपको किताबें पढ़ना पड़ेगी, क्योंकि बच्चे बच्चियां मर्द औरतें सब होते। कहा कि जवाब एक है, सवाल अलग। आपसे सवाल पूछा गया जानवर के साथ अगर कोई वो जुल्म करे, और मेरे बाबा से सवाल पूछा गया कि अगर कोई कब्र खोद कर किसी औरत की मैयत को निकाले और जुल्म करे, अलग अलग सवाल। जानवर का सवाल अलग और मोमिना औरत का सवाल अलग। जवाब जो आपने दिया मेरे बाबा ने मैयत के लिए दिया था, जानवर के लिए नहीं दिया था। एक मरतबा अब्दुल्ला इब्ने मूसा इतने नादिम कि वापिस चले गए पर्दे के पीछे और गोया इस सारे तशय्यों के नुमाइंदा मजमे को नवे इमाम के हवाले कर गए, लेकिन खैर वो तो वापिस चले गए। हमारे यहाँ ऐसे भिड़ाई वाले भी हैं कि गलत दावे करते हैं और उसके बाद उसमें अड़ जाते हैं, और अगर कोई उनको उनकी गलती बताए तो सामने वाले को धमकियां मिलती। अब्दुल्ला इब्ने मूसा ने कोई धमकी नहीं दी, शर्मिंदगी के साथ चले गए। इस एतबार से हमें फिर भी ये गनीमत लगी, मगर नवे इमाम का जुमला याद रखिए, इल्म के बगैर बोलने की जरूरत नहीं। और फकत इसलिए कि तुमने किसी आलिम से एक मसला सुना हुआ, ये ना समझना कि दूसरा मसला भी ऐसा ही होगा। अब इन्होंने क्या किया, मैयत के मसले को घोड़े का मसला बना दिया, जानवर का, जो गलती हमारे आज भी होती। सोने पे ज़कात है का पेपर करेंसी पे भी होना चाहिए, वो अलग ये अलग। मगर आज तशय्यो का एक बहुत बड़ा तबका इस मसले से गैर मुतमइन कि ये क्या फतवा है कि करेंसी के ऊपर ज़कात नहीं होती, और दलील क्या लाते हैं भाई आप करेंसी पे ज़कात को वाजिब समझ रहे हैं, दलील क्या, कोई आयत, कुरान पढ़ नहीं सकते समझना तो दूर की बात। ये झगड़ा वो करते जो कुरान उनसे पढ़वाइए तो शेर तबर पेश सही नहीं लगा सकते और झगड़ा करते, नहीं आयत तो नहीं, कोई रिवायत, रिवायत नहीं, फिर क्यों आखिर आप उछले जा रहे हैं कि कागज के ऊपर भी जकात होनी चाहिए। क्या इसलिए कि सिक्के पे जकात, ये वही गलती जो झूठे दावेदार इमामत ने की। दो अलग अलग मसले, कागज अलग चीज और करेंसी अलग चीज। आप लोगों के सामने जबान खोलने की जसारत किस मसले, फिक्र के मसले में नहीं बल्कि इकोनॉमी के मसले। आप में से हर एक का शोभा यही, आप तो पैदा ही होते हैं इस माहौल के अंदर कि जहाँ रुपया पैसा रोकड़ा बिजनेस कमर्शियल ट्रेडिंग ये सब होता, लेकिन फिर आपके इल्म में होगा कि पेपर करेंसी कोई ज्यादा पुरानी चीज नहीं। सही मानो इसी 20वीं सदी के शुरू में जो अभी हाल ही टाइम्स अपना एक खसूसी एडिशन निकाला था कि 20वीं सदी का शुरू क्या है और आखिर क्या है, तो करेंसी के हवाले से उसमें एक सेक्शन था। अब न मेरी इंग्लिश, न मैं इंग्लिश समझ सकता हूं और न इकोनॉमिक्स, दोनों चीजें मुझे नहीं आती, और मसला ही नहीं दोनों चीजों का, अंग्रेजी में इकोनॉमिक्स का मसला लिखा हुआ था। लेकिन थोड़ा बहुत जो किसी ने समझाया वो ये था कि 20वीं सदी का आगाज पेपर करेंसी से हुआ और इसका इख्तिताम पेपर करेंसी की मौत पर हुआ, अब प्लास्टिक करेंसी चलेगी। और ये भी एक तजुर्बा, ये क्रेडिट कार्ड और मुख्तलिफ कार्ड का, कि पेपर करेंसी से ये सदी शुरू हुई और इस सदी ने अपने सामने पेपर करेंसी के सारे निजाम को खत्म होते देखा। जैसे पॉलिटिकल मसाइल की हेडिंग में उन्होंने कम्युनिज्म के लिए यही जुमला लिखा कि ये 20वीं सदी वो जिसने कम्युनिज्म को उरूज पाते भी देखा और कम्युनिज्म को मरते भी देखा, सारी चीज यही शुरू हुई यही खत्म हो गई। जब इकोनॉमिक का हिस्सा आता उसमें करेंसी के बारे में ये लिखते कि दुनिया का ये तजुर्बा नाकाम हो गया और अब करेंसी का सिस्टम बदल रहा और 21वीं सदी नमूदार हो प्लास्टिक करेंसी के तस्वुर के साथ पेपर करेंसी चली गई। तो ये बहुत नई चीज और तजुर्बाती मरहला। और एक बात दुनिया में कहीं कहीं ये आवाज बुलंद हो रही कि करेंसी का ये सारा सिस्टम नाकाम और सारी दुनिया की इकोनॉमिक्स को तबाह कर रहा, वापिस वही पुराना सिस्टम आ जाए कि सिक्के की वैल्यू का अंदाजा इस बात से किया जाए इसमें कितना सोना, बस
तो ये कहना कि इस्लाम के अंदर जो सिक्के के जकात का हुक्म है, आज सारी दुनिया उसको छोड़ चुकी और अब ये निजाम नहीं आएगा, ये लाइल्मी और जिहालत का नतीजा। मगर कौन सी जिहालत? आधी जिहालत, जिनको ना इकोनॉमिक्स का पता और ना शरीयत का पता, और दोनों पे एक साथ बोलने को तैयार, उनकी ये गलती। ये एक तजर्बा है पेपर करेंसी जो फेल। अब प्लास्टिक करेंसी यूरोप में तो हर जगह, किसी की जेब में आपको पेपर करेंसी यूरोप में नहीं मिलेगी, सिवाय हम जैसे लोगों के कि जिनको पता ही नहीं कि वहां का निजाम क्या। और प्लास्टिक करेंसी के बारे में भी लिखा, एक तजर्बा है, एक जुआ खेला जा रहा। अब देखिए इसका क्या नतीजा निकलता, तो कोई ताज्जुब नहीं। एक मरतबा घूम 100-150 साल के बाद दोबारा वो सिक्के का निजाम आ जाए, लेकिन वो निजाम आए कि ना आए, ये बहस खुद ये बता रही कि सिक्के वाली करेंसी के असरात माशरे में कुछ और होते हैं और नोट के असरात माशरे में कुछ और होते हैं। ये सारी इकोनॉमिकल खराबियां, खुसूसन इन्फ्लेशन या अफरात सर, इसकी जिम्मेदारी पेपर करेंसी में डाली जा रही है। जिस मुल्क का दिल चाहता है धड़ाधड़ नोट छाप लेता, अगर सोने के बने हुए सिक्के हो ये कभी भी कंट्रोल से बाहर नहीं होगा। आज खुद, अब मैं ये नहीं कह रहा फिर दोहरा कि दोबारा ये सिक्का आएगा कि नहीं आएगा, लेकिन आज ये बहस बता रही कि पेपर करेंसी और सिक्के में जरूर कोई फर्क है, दोनों अलग अलग चीजें, यही शरीयत मुतहरा कह रही है, अलग चीजें, और एक का मसला दूसरे पे नहीं जाएगा। एक और बात सुन लीजिए, एक और बात, और वो यही बहस नमाज जुमा में छेड़ दी जाती है। मैं बात क्या कर रहा था, नवे इमाम की सीरत का जुमला, और वो क्या जुमला है, सीरत इमाम नहुम के बगैर इल्म के बोलो नहीं। और खुसूसन एक मसला अगर तुमने इमाम से भी सुना, सगा भाई अपने सगे भाई से मसला सुनता है जो इमाम, तब भी वो मसले का मौरिद अलग, इसको हर जगह न फैलाओ। चुनांचे मैंने मिसाल ज़कात की, अब आइए मिसाल नमाज जुमा की। मगर नमाज जुमा की मिसाल अलग से क्यों, अपना मौजू शुरू कर, इस मौजू के बीच में जहां लफ्ज जुमा रहा वहां पे ये मिसाल क्यों न दी। खुलासा ये निकला कि हमारे नवे इमाम ने इरशाद फरमाया कि मेरी इमामत का आगाज इस हकीकत से है कि मसला जब पूछना है जानने वाले से पूछो और अंदाजों से कभी काम न चलाओ। Al-Najm, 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 Al-Najm,